अब हमारा दूसरा पार्ट शुरू होता है और नाभि चक्र की 10वीं पंखुड़ी का है और ये अंतिम होगा। आज हमने सोचा ये 9 है, ये 10वां है, तो ये पम था, ये फम है, ये गुरु नानक था, ये साईनाथ है। तो ये सब आपको याद है। आप जितना इनको याद कर लेंगे, ये भी हमारी साधना का एक पार्ट है, तो उतना ही हमें लाभ मिलेगा। फम, फै के ऊपर बिंदी लगाएंगे, फै फल वाला फै, उसके ऊपर बिंदी लगाएंगे तो फम बन जाएगा। अब ये हमारी अंगूठे पे आएगी, 10वीं पंखड़ी है, ये बीजाक्षर है। बीज एक है, नाभि का बीज रम है और स्वा, अगर उसमें हम गायत्री मंत्र का जोड़ेंगे, अदरवाइज एक ही बीज मंत्र है, रम। गायत्री मंत्र भी श्री माता जी ने जोड़ा है, तो हम तब से हम इनको दोनों को मिला के भी चलते हैं। और अगर आप रम से ही काम चलाना चाहते हैं वो भी चलेगा, इसमें कोई हमें दुविधा में नहीं रहना चाहिए, क्योंकि जब दुविधा में होते हैं हम, तो दुविधा में माया मिली न राम, वो कहानी हो जाती है। जब भी करो दिल से करो, चाह से करो और विश्वास से करेंगे तो हमें वो फल मिलेगा। दोनों ही मिलेंगे, राम भी मिलेगी, माया भी मिलेगी। माया का मतलब आप यहाँ समझ रहे हैं कैसे? माया का मतलब अगर हम यहाँ धन की बात करें तो वो भी मिलती है। जब आपका बीमारी ही ठीक हो गई तो माया घर में आ गई ना। तो हम उस दुविधा में गए, राम मिले न माया मिली न राम, हम कह रहे हैं दुविधा से हटे तो दोनों चीज मिलती है। हमारे यहाँ सहज में तो ये प्रूव हो गया। जब हम स्वास्थ्य हमारा ठीक होगा, हमारे किसी अंग बीमार है, वो बीमार हम सहयोग के आधार पे उसको ठीक कर लेते हैं, हो जाता है माँ का आशीर्वाद। तो डॉक्टर के पास जो हजारों लाखों तक भी चले जाते हैं, वो चीजें तो वो लक्ष्मी घर में रहेगी ना, आ गई ना। तो ये है इसका थोड़ा सा विश्लेषण। अब श्री माता जी ने फम पंखड़ी पर कोलिक बोला है, कोलिक। अब कोलिक को कितने लोग समझते हैं? वही बात आएगी, रियली बहुत लोग नहीं समझ पाएंगे। तो यार ये कोलिक क्या चीज है, पढ़ लिया सभी ने, डॉक्टरों ने भी पढ़ लिया, डॉक्टर तो समझते हैं भाई कोलिक क्या है, डॉक्टर या पैरामेडिकल वाले तो समझ लेते हैं। परंतु संभवतः वो इस लाइन पे नहीं सोचा उन्होंने कि हम अपना जो है उसको हम भाई बहनों से बांट लें। इस सर्वानुज को सौभाग्य दिए, बेटा तू ही करो ये काम। अच्छा माँ, मैं तो तैयार हूँ, जितना मेरे को यथाशक्ति मैं करूंगा, परंतु यू मस्ट बी द सोर्स, या आप मेरे स्रोत आप ही रहेंगे। प्रेरणा स्वरूप में आइए, अंतर्दृष्टि से आए, आत्म साक्षात्कार के रूप में आए, उसी वक्त एक इंट्यूशन अंग्रेजी में बोलते हैं वो दे दीजिए, इनसाइट दे दीजिए, तो करवाते रहिए। अभी एक विचार रियली पिछली बार आया था, क्लिक किया था, वो गया, फिर अभी याद भी नहीं आ रहा, याद आएगा भी नहीं, क्योंकि वो एक तो क्षणिक आता है एक विचार, वो पकड़ लिया तो पकड़ लिया, नहीं तो गया। तो आई कांट, मैं नहीं पकड़ पाऊंगा, वो याद भी नहीं आएगा, समझ में नहीं आएगा, निकल गया, वो रेफरेंस पे आती चीजें याद। तो कॉलिक का मतलब होता है बड़ी आंत। आज हम आपको दिखा दें, हमारी जो ये डुडनम के बाद में जेजुनम होता है, छोटी आंत, और ये पूरे पेट में फैली होती है। ये लगभग 28 फुट लंबी होती है, और लास्ट शुरू होता है यहाँ, यहीं पर हमारा लास्ट में जो हिस्सा है, यहाँ एक पतली सी नाली फिर निकलती है, और वो आगे जाके बड़ी आंत बनती है। वो यहाँ से स्टार्ट होगी, लेफ्ट राइट साइड के यहाँ से, और पेप्टिक अल्सर भी नहीं, वो पेप्टिक अल्सर नहीं, यहाँ से शुरू होगा ऐसे करके, ऐसे
ऐसे जाती हुई और यहाँ जाके यहाँ पर इसके नाम है, इनके मेडिकल नाम भी बता देंगे, नहीं तो बता रखे मैंने पहले। तो यहाँ से होते जाके ये रेक्टम पे खत्म होती है और हमारा स्टूल बाहर निकाल देती है। तो कॉलिक में ये आ गया। अब बड़ी बात ये है कि कॉलिक तो हो गया, इसमें समस्याएं क्या क्या आएंगी, हम उन समस्याओं की थोड़ी सी बात कर लें, ज्यादा तो नहीं करेंगे। तो पर फिर भी ये है, सबसे पहला जब हमारा ये कॉलिक में प्रॉब्लम है तो बड़ी आंत में प्रॉब्लम है। बड़ी आंत बहुत काम की चीज है। ये हमारा जो खाना छोटी आंत के बाद बचता है उसमें से वो अच्छा अच्छा काम तो वो निकाल लेती है। कचरा पचरा जो बचता है ना, कहते ले अब तू संभाल। तो ये बड़ी शानी है। फिर भी वहां से पता बहुत क्या क्या निकालती है। जितना पानी है, जितने लवण है, वो निकाल लेती है। और उसी के बीच में काम और करती है, विटामिन के और कुछ और भी बना लेती है। वाह, क्या बात करती है ये। और साथ में काम इस अकेली का काम नहीं है, ये इसके बहुत सारे दोस्त हैं, करोड़ों में है करोड़ों में, हाँ है। हमारे दोस्त बैक्टीरिया भी होते हैं, एक दुश्मन होते हैं। हम सिंपल भाषा यूज करने का प्रयास करें। एक दोस्त बैक्टीरिया कीटाणु होते हैं, एक विषाणु होते हैं। दोस्त कीटाणु जो हमारी इस बड़ी आंत में सबसे ज्यादा होते हैं, करोड़ों में होते हैं। वो क्या करते हैं, हमारे भोजन के अंदर जो कुछ भी हो फर्मेंटेशन करके उसको एक ऐसी स्थिति में ले आते हैं कि बड़ी आंत उसमें से पानी सोख लेती है। और सोखने के बाद क्या होता है, वो सॉलिड बन जाता है। इतना सॉलिड भी नहीं पर सॉलिड बन जाता है। वो स्टूल के रूप में आ जाता है, जिसको पखाना बोलते हैं, तो उस रूप में आ जाता है। और यहाँ पर एक जगह का नाम होता है सिग्मोइड। फिर मलाशय। मलाशय का मतलब ये है वहां मल इकट्ठा होता है और उसके बाद हमारी जो गुदा है उससे बाहर समय समय पर बाहर निकल जाता है। ये सिस्टम चलता रहता है। तो बड़ी आंत के बहुत काम है। तो इस प्रकार बड़ी आंत भी ये काम करती है। तो इसमें क्या होता है कि इसमें छाती में जलन होती है जब ये गड़बड़ करती है। फिर तेजाब, छोटी छोटी उल्टियां आने लगती हैं, पेट जलने लगता है और तेजाब का तरल जो है ना वो भी बाहर निकलता है। अब ये खाली बड़ों को ही नहीं होता, छोटे बच्चे भी इससे अछूते नहीं रहते, वो भी बचते नहीं इससे। जब बच्चे को अगर बड़ी आंत में कॉलिक की प्रॉब्लम आ गई तो बच्चा रोता है, वो बता तो सकता नहीं, वो रोएगा। और उस एक चीज यहाँ और हमने अपने बच्चों को भी कराया, हम तो पता समझते थे इस बात को। आप भी जब अपने छोटे बच्चे को दूध पिलाते हैं, दूध पिलाने के बाद में बच्चे का सिर ऊपर यहाँ कंधे पे रखे और उसको यहाँ 10 मिनट के लिए थपकी देते रहिए, तो आप देखेंगे वो डकार लेगा। वो डकार क्या है, वो जितना भी वो हवा चूसी उसने दूध के साथ वो बाहर निकल जाएगी और कोलिक हमारा शांत हो जाएगा, दर्द कम हो जाएगा। तो और इसके बाद इसमें एसिड का रिफ्लक्स का मतलब उल्टी आ जाना होता है। फूड की भी एलर्जी हो जाती है, बच्चे को भी होती है। और ये हॉट वाटर की बोतल से शांत हो जाता है। और इसमें थोड़ा कमर पे रगड़ेंगे, पेट पे रबिंग करेंगे तो भी इससे आराम आ जाता है। तो इस प्रकार हम ये देख रहे हैं कि इससे बच्चों के अंदर भी प्रॉब्लम आती है। बिलियरी कॉलक भी होता है। ये रीनल कॉलक यानी हमारी जो इसमें स्टोन भी रीनल रीनल का मतलब किडनी में स्टोन हुआ तो भी समस्या हमारी को ये आएगी। और इसमें भी नौशिया भी होता है। वो नौशिया का मतलब उबकाई आना, वोमिटिंग होना। और इसमें एक बड़ी बात और हो जाती है, जब हम सुसु करने यानी पेशाब करने जाते हैं तो वो दर्द होता है, उसमें ब्लड भी आ सकता है। और उसमें से एक स्मेल जो आएगी बहुत
अजीब समय लाएगी, सहन नहीं कर पाते पेशाब में से। तो आपको एक चीज और यहाँ बता दें, जब आप पेशाब करते हैं तो अगर टॉयलेट में दोबारा वहां करके देखें, अगर आपको उसमें से स्मेल आ रही है, दो कारण हो सकते हैं। एक तो पानी कम पी रहे हैं, अगर पानी पिएंगे कम तो भी पेशाब में से बहुत आए, पेशाब आ गई, पीला पेशाब आ रहा तो भी है, पेशाब में जलन हो रही है तो भी समस्या आ रही है। तो ये चीजें साथ साथ आपको बता रहे हैं कि भी आप ये करके अपना इलाज कर सकते हैं समय पर। अभी मुझे हमारे सेंटर की एक बहन मिली, वो लंगड़ा के आ रही थी दोनों तरफ से ऐसे ऐसे करके। मैं बोला क्या हुआ? मेरी ये टांग दुख रही। मुझे नहीं पता, उसने बाद में बताया। मैं यार पानी कम पीती है, और यहाँ दर्द बता रही थी वो, इसमें यहाँ बता रही दर्द होता है मेरे को। तो जब भी आपकी काफ मसल है, पिंडलियों में दर्द हो, तो ये समझ लीजिए उस दिन आपने पानी कम पिया। तो पानी का इंटेक जरूरी सही होना चाहिए। गर्मियां है थोड़ा ज्यादा चलेगा, सर्दियों में थोड़ा कम चलता है, पर आपकी जो शरीर की जो रिक्वायरमेंट है वो पानी जरूर होना चाहिए, नहीं तो आपको समस्या आएगी। और महसूस हमने बता दे, किडनी में या टखने में सूजन आ जाएगी, ये इसमें यहाँ सूजन आएगी, अंदर आ जाएगी, तलवों में गड़बड़ हो जाएगी, तलव गर्म भी हो सकते हैं, हीट होएगी उनमें। हमने ऐसे लोग देखे हैं कि वो सर्दियों के महीने में, कैसी भी सर्दी, इवन रशिया में मैंने देखा है, वो रजाई से पांव बाहर निकाल के सोते हैं, क्योंकि इतनी हीट होती है उनकी। क्यों होती है? पानी के कारण, किडनी में पानी नहीं है। ये ऐसे नहीं बोलना, मेरा अपना इस मेडिकल लाइन का भी, यानी मैं एक्यूप्रेशर का रिसर्च स्कॉलर हूँ, वो मेडिकल लाइन ही है एक तरह से, तो उसका भी मैंने तजर्बा किया है। उसमें हमने करके देखा है, लोगों को तुरंत आराम हो जाता है, पाँव उसी वक्त ठंडे हो जाते हैं जिनके आंखों में जलन लगी है। आपको बता भी देता हूं मैं, तो वो क्या है, किडनी का ही पॉइंट है। ये देखिए, ये पाँव है, ये देखिए, यहाँ यहाँ एक हड्डी ये रही, एक हड्डी यहाँ है सभी की। मेरी तो इस वक्त मांस नहीं है तो थोड़ा सा कम जल्दी दिख जाएगी। ये एक ये है टखना, एक ये है इसके नीचे, इसके अगली तरफ अगर यहां से पकड़ेंगे तो किडनी का ये हीट फटाफट डाउन हो जाएगी। और कोशिश कीजिए पानी समय पर पिए। तो ऐसे तो बहुत बातें होती रहेंगी। अब हम अगला पहलू चलते हैं। इस पंखड़ी का दूसरा पहलू क्या है? अरे बाप रे, बहुत टाइम हो गया। दूसरा पहलू है भवसागर रिसर्च, यानी भवसागर अनुसंधान के आधार पर। भवसागर सागर के अनुसंधान के आधार पर ये जो लास्ट पंखड़ी है, हम ये फेफड़े से रिलेटेड है, क्योंकि लास्ट फेफड़ा हमारा 10वां पार्ट यहाँ है, और 10वां गुरु साईनाथ जी हैं। आदि गुरु दत्तात्रेय के 10 अवतारों में ये गुरु साईनाथ है, तो यहाँ वो काम करेगा। तो अब साईनाथ जी आ गए। अब जरा याद कीजिए, पहला गुरु राजा जनक और अंतिम गुरु, एक के आगे जीरो लगा तो 10वां गुरु बन गया। एक नंबर पे वो बैठा, 10 पे ये बैठा है। तो दोनों राजा जनक और साईनाथ, और लेफ्ट फेफड़ा और राइट फेफड़ा। जरा विचार कीजिए, हमारी समस्याएं फेफड़ों की कितनी भयंकर होती है। अस्थमा हो गया, सांस लेने में दिक्कत आ गई, ब्रीदिंग नहीं, 2 कदम चले नहीं हाँफने लगे, और न जाने क्या क्या, कंधे में दर्द, बैक में अपर पार्ट में दर्द, ये सब इसी के कारण है। और अंदर से लगेगा जैसे किसी ने ऊपर फेंक दिया, ऊपर उठा दिया हमारे को। वो क्यों होता है? जब पेट में गैस होगी तो ये फेफड़े ऊपर उठ जाते हैं, डायफ्राम से थोड़ा ऊपर प्रेशर होता है, हमें बड़ा अजीब लगता है। तो अगर आपको अस्थमा, खांसी वगैरह वगैरह की, यानी सांस संबंधी कोई भी समस्या है, तो आप, अब 10वीं की बात कर रहे हैं, पंखड़ी फम और पहली पंखड़ी डम, क्योंकि पहली पे राजा जनक बैठे, सो हाँ, और 10वीं पे साईनाथ बैठे। इन 2 पंखड़ियों के साथ बुला लीजिए और आपको वो आशीर्वाद मिलेगा
क्योंकि माँ का ही तो स्वरूप है, ये माँ के ही तो लाडले हैं, माँ के ही तो बेटे हैं। ये दोनों आपको आशीर्वादित करेंगे और हमें सौभाग्य मिला है ऐसा करने का। जब तो हम सीख ही रहे थे, इस लाइन पे आ ही रहे थे, पर हमें ये पता लग गया था राजा जनक कहाँ श्रीनाथ का और बाधा क्यों आ रही है अस्थमे की। धर्मशाला में एक बहन मिली थी, वो बता रही थी बाद में, लंबी कहानी नहीं, किताब में हमारी सेकंड में दे रखी, उसकी अपनी लिखी स्टोरी, कि भाई जब वो 6 महीने की थी उसको निमोनिया हुआ था, और जिस दिन हमें मिली थी वो 49 साल की थी, उसको अस्थमा 48.5 साल से था। हमने दोनों गुरुओं को पंखड़ियों को बुलाया और वो ठीक हो गई वहीं की वहीं 10 मिनट में। और श्री माता जी के आशीर्वाद से आज वो 8 साल के बाद भी शी इज ऑल राइट। और बड़ी अचंभे की बात है कि ट्रीटमेंट सितंबर में हुआ था, धर्मशाला स्कूल में सेमिनार था, और वहां से उसके हस्बैंड की कश्मीर में जहाँ 12 महीने बर्फ रहती उसमें रही वो 3 साल। और वो सारी समस्याएं खत्म। अस्थमे वाले को पहाड़ पे भेज दो और वो भी हिमालय की चोटियों में भेज दो, वो तो वैसे ही बेचारे का हाल खराब हो जाएगा। आप समझते मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो इस प्रकार आज हमने आपसे ने इतना समय दिया छोटे भाई को, रियली मैं आभारी हूँ आप सबका। आप कितना प्यार देते हैं, अपना तो दे ही रहे हो, माँ का भी थोड़ा सा मेरे को दिलवा देते, और सारे मिलके देंगे मेरे लिए तो बहुत बड़ा हो जाता है। थैंक यू वेरी मच। जय श्री माता जी। आज का ये 10वीं पंखड़ी वाला भी समापन कर लिया जैसे भी है। अब अगला हमसे बताएंगे क्या कर लिया, क्योंकि हमारा मूलाधार हो गया, स्वादिष्ठान हो गया, नाभि हो गया, आज विशुद्धि ऑलरेडी हो रहा है। और ये जो अनाथ रह रहा है ये भी संभवतः मैं चेक करूंगा, तो ये हुआ नहीं तो दोबारा कर लेंगे। बस आज्ञा चक्कर की मेरे को याद है 2 पंखड़ियों पर की, ये बहुत टफ है, बहुत कठिन होता है ये, तो फिर भी कोशिश करेंगे, माँ से रिक्वेस्ट करेंगे, काम हो जाएगा। जय श्री माता जी। अब अरे बाप रे 1 घंटा ले लिया इसमें, तो कोई बात नहीं, जो हुआ सही हुआ। अब आप हम 10 मिनट 15 मिनट आपस में बातचीत कर लें। मुझे आप सब अपने भाई बहन बैठे हाथ जोड़ के निवेदन है, थोड़ा बहुत आशीर्वाद मेरे को भी बांट दो, अपना प्यार बांट दो। जय श्री माता जी। अब फटाफट, टाइम वेस्ट नहीं करना है, समय का हमें सम्मान करना है। कविता जी स्पीकिंग, स्पीक करो जी। जय श्री माता जी। बोलिए। डॉक्टर साहब, ये सो हम जो हम लोग बोलते सो हम वो कहाँ पर आता है? ये है हंसा चक्र स्वामिनी। अब याद रख लो, सोहम का मतलब क्या है? सो हम और उल्टा कर दो, सो हंसा, हंसा का उल्टा करो, सो हम बनता है हंसा स्वामिनी, हंसा चक्र स्वामिनी ये है। तो हंसा सा हम, सो हम होता बनता है, उससे बनता है ये जी। और ये यहाँ पर भ्रों के बीच में होता है ये। जितना हमने सीखा है वही बताने का प्रयास करेंगे, इसको ज्यादा एडिशनल नहीं समझना कि मैं अपनी तरफ से कुछ बता रहा हूँ। नो नो नो, आई डोंट हैव दैट कैपेसिटी एंड आई कांट डेयर। मैं ना वो मेरी उतनी शक्ति है, ना मैं इतनी हिम्मत कर सकता कि मैं कुछ अलग से बोलूं। जय श्री माता जी। जय श्री माता जी। और कोई फटाफट कविता बहन की तरह कोई ना कोई कविता बोलो आप भी कोई। हाँ जय श्री माता हाँ जी। भैया सुनीता बोल रही हूँ मैं, इंदौर मध्य प्रदेश से। कहाँ से बोल रही? इंदौर मध्य प्रदेश। अरे इंदौर से, इंडोर। अरे आजकल तो थोड़ा बहुत खुल गया, तो अब तो आउटडोर हो जाओ। अच्छा चलिए। माता जी की कृपा होगी तो हो जाएंगे भैया। हाँ बोलिए बोलिए।